तो हम आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 10 जुलाई की टाइपिंग से संबंधित रिव्यू, और साथ ही देखेंगे एक कीबोर्ड में समस्या पैदा हुई है, वो क्या हुई है, उससे कैसे बचा जाए, इसके बारे में यहाँ पे हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम आपको बता दें, जो लोग पूछ रहे हैं कि कहाँ से आंकड़े मिल रहे हैं फेल और पास के, उनको मैं बताना चाहूँगा टाइपिंग जैसे ही 30 तारीख नहीं 28 को ही हम बता देंगे। 28 को जैसे कंप्लीट होती है, 28 जुलाई को शाम को हम बता देंगे कि कहाँ से आंकड़े मिलते हैं, ठीक है। बाकी आप लोग खुद समझदार हैं, क्यों नहीं बता रहा हूँ, उसके पीछे रीज़न क्या है वो आप लोग खुद समझते हैं। तो अब शुरू करते हैं 10 जुलाई की टाइपिंग से संबंधित रिव्यू। फर्स्ट शिफ्ट और सेकेंड शिफ्ट के बारे में बारी बारी से देखते हैं। तो आइए सबसे पहले फर्स्ट शिफ्ट देख लेते हैं। तो फर्स्ट शिफ्ट में अगर बात करें तो जो इंग्लिश के मैटर की बात करें तो, और हाँ बता दें आपको, जो आज लेट से पहुंचने वालों की संख्या कोई नहीं थी, शून्य थी। कोई भी कैंडिडेट लेट में नहीं पहुंचा है, तो सभी की एंट्री हो गई है आराम से। तो ये जो है बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि फर्स्ट शिफ्ट में ज़्यादातर दिनों में देखा गया है कि ज़्यादातर कैंडिडेट लेट पहुंचते हैं और उनको परीक्षा से वंचित कर दिया जाता है। आज कोई लेट नहीं पहुंचा, इसलिए बहुत ही अच्छी बात है और आराम से सब लोग टाइपिंग देने चले गए। अब देख लेते हैं मैटर के बारे में। मैटर की अगर बात करें तो यहाँ पे इंग्लिश में नॉर्मल मैटर था। नॉर्मल क्या कहेंगे, इजी कहेंगे, और ज़्यादा टफ वर्ड देखने को नहीं मिले हैं। 2 से 3 वर्ड केवल टफ वर्ड देखने को मिले हैं, बाकी मॉडरेट और इजी लेवल के यहाँ पे वर्ड देखने को मिले हैं। और यहाँ पे अगर स्पेशल कैरेक्टर की बात करें तो स्पेशल कैरेक्टर में कॉमा और डॉट देखने को मिल गए हैं, और आपको बता दें ये डैश वाला चिन्ह इसमें देखने को नहीं मिला है, ठीक है। और इन्वर्टर कामा भी देखने को नहीं मिला है, ये वाला, ठीक है। अब देख लेते हैं हिंदी में। हिंदी में अगर बात करें तो हिंदी में भी मैटर इजी लेवल का था, ज़्यादा हार्ड नहीं कहेंगे। और हार्ड क्या, 2-3 वो जो लेटर हैं, वर्ड हैं, तो थोड़ा लंबे देखने को मिल गए हैं, मगर ज़्यादातर जो है इजी और मॉडरेट लेवल के यहाँ पे देखने को मिले हैं। अगर इसमें स्पेशल कैरेक्टर की बात करें तो फुल स्टॉप ये वाला देखने को मिला है, कॉमा देखने को मिल गया है, 2 स्पेशल कैरेक्टर देखने को मिले हैं। इसके अलावा कोई और स्पेशल कैरेक्टर देखने को नहीं मिला है। न्यूमेरिक में अगर बात करें तो इंग्लिश में न्यूमेरिक मिल गए थे, मैंने बताया नहीं, न्यूमेरिक मतलब कि गिनतियों में इंग्लिश में मिले थे, हिंदी में ऐसा कोई यहाँ पे नहीं दिखा है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे जो एक दिक्कत हुई है कीबोर्ड से संबंधित क्या हुई है उसके बारे में भी बता दें। फर्स्ट शिफ्ट में एक कैंडिडेट हैं, उनका टाइपिंग टेस्ट फेल होते होते वो रह गए। बहुत ही बारीकी से वो बचे, 31 वर्ड पर मिनट उनकी स्पीड आई है, और अगर जो थोड़ा और लेट हो जाते तो उनकी शायद स्पीड 29 चली जाती और बेचारे फेल हो सकते थे, और उनकी घर पे 42-43 आती है आराम से। तो ये दिक्कत हुई है, इसके बारे में हम आपको बता दें जिससे आपको यहाँ पे दिक्कत का सामना ना करना पड़े। बात यह है कि जो लोग शिफ्ट और बैक स्पेस का यूज़ करते हैं, पता है आपको, तो बैक स्पेस में एक प्रॉब्लम आज हो गई। उनके बैक स्पेस में जो था पता नहीं कैसे क्लिक हो गए तो पेउस हो गए, मतलब कि दबा ही रह गए। जैसे प्रेस किए और फिर नीचे चला गया और दबा ही रह गया, फंस गया कीबोर्ड में, किनारे किनारे जो होते हैं मतलब कि लेआउट, उसी में फंस गया। और कम से कम 20-25 लेटर उनके वर्ड उनके मिट गए, तब तक वो उससे वापस कर पाए। इस वजह से उनकी स्पीड थोड़ा कम हो गई, वैसे 40-42 आराम से निकाल देते। तो बहुत घबरा भी गए जब ऐसा देखा उन्होंने, लेटर मिटने लगे लगातार, जैसे लिखा हुआ है, ऐसे लिखा हुआ है ABCD, ऐसे लिखा हुआ है, ऐसे लिखा हुआ यहाँ पे, जैसे इन्होंने बैक स्पेस का यूज़ किया। मैं बता दूं सही से जिससे आपको गलती, आपसे गलती ना हो।
यहाँ पे जैसे यहाँ पे जे इनको मिटाना था, इस पर क्लिक किए, जैसे क्लिक किए जब तक वो ध्यान दे दे वो क्लिक रह गया वहाँ पे, और यहाँ से मिटते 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 यहाँ तक मिट गए। और शुरुआत में इनके साथ धोखा गलती हो गई, फिर आराम से इन्होंने टाइपिंग की मगर निकल गया। धैर्य बनाए रखा इन्होंने, आराम से टाइपिंग निकल गई। 25-30 वर्ड बहुत होते हैं, एक्यूरेसी भी मेंटेन रखना पड़ता है। हालांकि इनको अग्रिम शुभकामनाएं। और ये गलती हुई मगर आपसे ऐसी गलती ना हो। और मैं कई बार कहता हूँ कि कीबोर्ड में टाइपिंग करते वक्त कीज को प्रेस करना आराम से प्रेस कीजिए, ज़्यादा तेज़ प्रेस ना कीजिए। बैक स्पेस ज़्यादा तेज़ हो गया होगा इसलिए किनारे कहीं वहाँ पे टच हो गया, इसलिए दिक्कत हो गई। तो थोड़ा ध्यान रखिए जिससे आपको इसकी दिक्कत का सामना ना करना पड़े। अब देख लेते हैं यहाँ पे टोटल प्रेजेंटेशन कितने रही। तो प्रेजेंटेशन की अगर बात करें 169 यहाँ पे प्रेजेंट रहे हैं स्टूडेंट। और यहाँ पे फेल होने वालों की अगर बात करें तो फेल होने वालों की संख्या 53 है। और यहाँ पे हम बता दें आपको कि हिंदी में जो फेल हुए हैं 4 स्टूडेंट केवल हिंदी में फेल हुए हैं। हिंदी वालों का आंकड़ा कम होता जा रहा है दिन पर दिन, और जिनकी स्पीड बहुत कम है इंग्लिश और हिंदी दोनों में, वही ज़्यादातर फेल हो रहे हैं। केवल इंग्लिश में जो फेल हो रहे हैं वो ज़्यादा संख्या में, हिंदी में बहुत कम संख्या में, दोनों में मिला के लगभग 53 जो है 53 कैंडिडेट यहाँ पे फेल हो गए हैं हिंदी इंग्लिश दोनों को मिला के। अब देख लेते हैं सेकेंड शिफ्ट के बारे में। सेकेंड शिफ्ट के बारे में क्या रिव्यू है हमारा। मैटर की अगर बात करें तो मॉडल लेवल का मैटर देखने को मिला है। कुछ कैपिटल लेटर में यहाँ पे देखने को मिल गए हैं, कैपिटल लेटर में वर्ड देखने को मिले हैं सेकेंड शिफ्ट में। और ज़्यादा वर्ड नहीं देखने को मिले, थोड़े बहुत मिले हैं, लेटर मिले, वर्ड नहीं मतलब कि लेटर मिले हैं। और स्पेशल कैरेक्टर की अगर बात करें डैश वाला मिल गया है, और न्यूमेरिक भी लेटर मिल गए हैं। ये सेकेंड शिफ्ट की इंग्लिश का ये जो है रिव्यू है। अब हिंदी के बारे में देख लेते हैं। हिंदी के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पे हिंदी में स्पेशल कैरेक्टर तो देखने को नहीं मिले कोई ख़ास, मगर इस तरीके के जो वर्ड हैं इनकी थोड़ा प्रैक्टिस करके जाइए। तरह की इस तरीके के लेटर देखने को मिल जा रहे हैं। हालांकि इसमें थोड़ा अच्छा लिखते हैं तो इसमें आपको 3 वर्ड काउंट होंगे, 2 या 3 वर्ड काउंट करेंगे, 3 लेटर काउंट करेंगे, क्योंकि इसमें का भी है और सा भी है और आधा आधा है। इस का जैसे लिखेंगे इसके हलंत लगाएंगे, फिर सा लिखेंगे तब अच्छा बनता है। ठीक है, तो इस तरीके से 3 लेटर यहाँ पे मिलते हैं। तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है, आराम से हो जाएगा। अगर मंगल में आप करते हैं कंट्रोल 7 से शिफ्ट 7 से करेंगे तो आराम से लेटर लिख जाएगा और आराम से इसमें स्पीड बन जाएगी। तो और कोई घबराने वाली बात है नहीं। फिलहाल कॉमा और फुल स्टॉप तो देखने को मिल ही जा रहा है हर उसमें, और क्वेश्चन मार्क नहीं देखने को मिल जा रहा है। ठीक है, कभी कभी आ जाता है क्वेश्चन मार्क, मगर ज़्यादातर देखने को मिला है कि क्वेश्चन मार्क किसी भी शिफ्ट में देखने को नहीं मिल रहा है, ज़्यादातर शिफ्टों की अगर बात करें। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे टोटल प्रेजेंटेशन कितनी रही है। अगर टोटल कैंडिडेट प्रेजेंट कितने रहे इसके बारे में अगर देखें तो यहाँ पे 183 कैंडिडेट यहाँ पे प्रेजेंट हुए हैं। और फेल होने वालों की बात करें तो यहाँ पे 76 फेल हो गए हैं कैंडिडेट यहाँ पे। बाकी कैंडिडेट यहाँ पे पास हैं। हिंदी में फेल होने वालों की अगर बात करें तो 7 कैंडिडेट यहाँ पे हिंदी में फेल हुए हैं और 69 यहाँ पे इंग्लिश में फेल हुए हैं। कुछ इसमें हिंदी में भी हैं, केवल ये जो 7 में बता रहा हूँ केवल हिंदी में फेल होने वालों का आंकड़ा है। और जो इंग्लिश में पास हो जाते हैं हिंदी में फेल होते हैं उनके लिए यहाँ पे केवल 7 है। बाकी जो इंग्लिश में फेल हुए और हिंदी में फेल हुए उनको यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया गया है। 69 जो है इसमें इंग्लिश मेन है, बाकी हिंदी में भी फेल हुए हैं कुछ। हालांकि मैं पहले सब कुछ बता देता था, मगर यह कोई ज़रूरी नहीं है। आप केवल इतना जान लीजिए कितने फेल हुए कितने पास, इतना ही काफ़ी है। हिंदी में तो मैंने बता ही दिया अलग से। ठीक है,
बाकी अन्य कोई जानकारी अगर आपको चाहिए और इससे संबंधित कि ये कहाँ से आंकड़े मिलते हैं, मैं आपको ज़रूर बता दूंगा। बस सपोर्ट करते रहिए, आपका प्यार मिलता रहे। बस 28 जुलाई का इंतज़ार कीजिए, शाम को हम लेकर आएंगे लाइव वीडियो, उसमें हम आपको बताने वाले हैं कि कहाँ से आंकड़े हमें मिल रहे हैं। तो बिना देर किए वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए और टाइपिंग करते रहिए। धन्यवाद।